ही व्हाट्सअप गाइस इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अगर आपके आईफोन का वाइब्रेशन काम नहीं कर रहा है, वाइब्रेशन नॉट वर्किंग प्रॉब्लम, तो गाइस अगर आप इस प्रॉब्लम को फिक्स करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। तो गाइस अगर आपके आईफोन का वाइब्रेशन काम नहीं कर रहा है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जाना अपने मोबाइल की सेटिंग में और यहाँ पे आपको सबसे पहले ये चेक करना है कि आपका जो वाइब्रेशन है वो टर्न ऑन है या नहीं। तो आपको वाइब्रेशन को ऑन रखना है। वाइब्रेशन अगर आप साइलेंट रखना चाहते हैं तो आप वो भी आप यहाँ पे मैनुअली सेट कर सकते हैं। आप क्या रखना चाहते हैं, वाइब्रेशन रिंग रखना चाहते हैं आप रख सकते हैं, साइलेंट का वाइब्रेशन ऑन करना चाहते हैं कर सकते हैं, पर अभी हम नहीं करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे आप ये कर लें तो आप इसे ऑन ऑफ करके देख सकते हैं। और उसके बाद अगर आपकी रिंगटोन का वाइब्रेशन नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको नीचे ऊपर वाइब्रेशन देखने को मिलता है। तो वाइब्रेशन पे क्लिक करके यहाँ पे आप वाइब्रेशन को एक सेट कर सकते हैं। तो आप कौन सा वाइब्रेशन सेट करना चाहते हैं, और ये सब करने के बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको क्या करना है, बैक आने के बाद आपको जाना है जनरल पे। जनरल पे जाने के बाद यहाँ पे आपको जाना है असेसिबिलिटी पे। असेसिबिलिटी पे जाने के बाद यहाँ पे आपको नीचे जाना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करते हुए यहाँ पे आपको नीचे वाइब्रेशन पे क्लिक करना है, वाइब्रेशन, और इसे आपको वाइब्रेशन को ऑन कर देना है। असेसिबिलिटी में जाके वाइब्रेशन को इसे ऑन कर देना है और ये ऑन कर देने के बाद आपका जो वाइब्रेशन है वो वर्क करने लगेगा। अगर आपका वाइब्रेशन अभी भी वर्क नहीं करता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको फिर से यहाँ पे जनरल पे जाना है और आपको क्या करना है, एक बार आपको अपने फ़ोन को शट डाउन कर देना है और शट डाउन कर देना है और रीसेट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक कर देना है। रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पासकोड एंटर करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक कर देना है। रीसेट ऑल सेटिंग्स, तो ये करने के बाद आपकी जो फ़ोन की रीसेट सेटिंग हो जाएंगी और इसके बाद आपकी जो वाइब्रेशन प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी। गाइस अगर आपकी प्रॉब्लम इसके बाद भी फिक्स नहीं होती है तो आपका वाइब्रेशन जो है ख़राब है, आपके मोबाइल में हार्डवेयर प्रॉब्लम है, आपके मोबाइल का वाइब्रेशन ख़राब हो चुका है। तो इसके लिए आपको सर्विस सेंटर पे जाना होगा और आपको एक नया वाइब्रेशन डलवाना होगा अगर इन टिप्स से भी आपका वाइब्रेशन नहीं ठीक हो रहा है। तो गाइस आपको एक बार अपने मोबाइल के सॉफ्टवेयर को अपडेट करके और चेक कर लेना है। तो गाइस ऐसा भी होता है जब हमारे मोबाइल का सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं होता है तब भी हमारे मोबाइल में ऐसी प्रॉब्लम्स आती है। तो यहाँ पे आपको कर देना है।